working as a consultant faculty in AFM. Good morning, sir, and welcome for today's session. Now over to see Mohammad Abdul Nizar for today's topic. Welcome, sir. Thank you, Suramani. Am I audible clearly? Yes, sir. Yes. So, good morning all participants. So, we have around, I think, 35. Good number. 41, sir. 42. 41. Good number, considering the fact that yes, the topic is not that important. It is very important actually, but I think most of you must be well aware of the procedures. And you might have already had so many inspections and you might have done a lot of checking. Nevertheless, from the point of view of the staff working and would like to know more about the initial records, then we'll discuss that. And if we finish the topic early, we can also have, because last session a lot of queries were left over because of the time shortage. So if we can finish this initial records early, probably I would like to finish by within 1 hour. Then later on we can have the question answers session. That will be more maybe people must be waiting for some queries. So we will discuss those queries also apart from this the today's topic. Good morning. Switched on the computers, laptops, but also must be listening. So I presume that everybody is listening. So let us commence our session. It is part of our Sitara webinar series. And the topic is the check of initial records of the XBT offices. So whenever you go for inspection or whenever you are posted there, you will be posted, most of us will be posted as a digital accountant straight away. So this session will be useful to them, and for the people who wants to write 3 examination, of course this time 3 examination will be objective. The modalities are being worked out. There will be 5 to 6 papers, and we will have to cover all the subjects actually. It is not that only one subject. There are some 5 subjects to be covered, and it will be subjective and objective together things. But the modalities are yet to be finalized. Probably another 2-3 months, another 2 months, we may have this notification also. Okay. So the initial records. This initial records are described in the EA code at chapter 13. They talk about a lot of initial records actually, but as per the present type of work, a lot of changes have been taken place. So most of things are actually not relevant on today's working. And we have most of the offices where this master roles, labor spreadsheets work has been taken over, and it is given to the personal branch clerks sitting in the CDPO's office. But there are a few sections, there are a few offices, XBT offices like engineering, civil engineering department, they still maintain master roles and labor spreadsheets. Recording in progress. So this being at the civil engineering XBT offices, these master roles and labor patients are still being maintained. So that is why we
will discuss those things also. And the service registers and leave records also are maintained at the civil engineering executive offices. The remaining offices like SMT, electrical, and other departments, this part of the work has been taken over. It is being done by the personal branch. And for these measurement books are there everywhere. All the executive offices have these measurement books. They were one of the important initial records of the executive office. And a new concept has come, contractors measurement books. Sir, beech mein Hindi ka bhi pura prayog karte hain. Haan ji haan. तो ये कह रहा था मैं कि जो इनिशियल रिकॉर्ड्स हैं वो इतनी इम्पोर्टेंट वॉल्यूम 13 में अवेलेबल हैं. उसमें बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, बट लेकिन आज के दिन जो बिकॉज बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, तो उसमें जो मास्टर रोल्स एंड लेबर पेशी सर्विस रजिस्टर्स एंड लीव रिकॉर्ड्स, उसको पर्सनल ब्रांच में शिफ्ट कर दिया गया है. एक्सेप्ट सिविल इंजीनियरिंग ऑफिस, सिविल इंजीनियरिंग ऑफिस में यूनियन है, पीडब्ल्यू ए है, ये यहाँ पर अभी मेंटेन हो रहे हैं स्लोली. वो भी अभी भी बहुत सारे चेंजेस हैं मेरे पास. सो स्लोली दिस पार्ट ऑफ द वर्क ऑल्सो शिफ्ट करिए, भी उधर पर्सनल ब्रांच को शिफ्ट हो सकता है. तो हम लेकिन उसको देखेंगे हम क्या क्या चेक कर सकते हैं, मसल रोल्स में, अटेंडेंस शीट्स में, सर्विस रजिस्टर्स में, लीव रिकॉर्ड्स में, बहुत सारे इनकन्सिस्टेंसीज हैं, इरेगुलरिटीज हैं, हम उसको डिस्कस करेंगे. उसके बाद है मेजरमेंट बुक्स. ये तो एवरीबडी नोस, दीज आर द बुक्स वेयर द मेजरमेंट्स ऑफ द वर्क डन एंड द सप्लाइज मेड आर बीइंग रिकॉर्डेड, एंड दिस इज द बेसिस फॉर मेकिंग द पेमेंट्स, फॉर प्रिपेयरिंग द बिल्स. सो यू नो दैट. सो व्हाट आर द चेक्स टू बी डन, व्हाट इज द टेस्ट चेक, एंड व्हाट इज द प्रोसीजर, वी डिस्कस कमिंग स्लाइड्स. वी ऑल्सो हैव द कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक्स. दिस इज अ न्यू कॉन्सेप्ट. मोस्टली ये ज़्यादा अवेलेबल नहीं है. दिस इज अवेलेबल ओनली दी दी कंस्ट्रक्शन ऑर्गेनाइजेशन वेयर ह्यूज कॉन्ट्रैक्ट्स आर बीइंग टेकन अप. इट इज दिस कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक. हमने देखा है मेजरमेंट बुक तो देखा है, लेकिन कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक भी नया कॉन्सेप्ट आया हुआ है. मतलब मेजरमेंट बुक से एक्सक्लूसिव लोग मेंटेन कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक जो वो भी एक्सक्लूसिव उनको देता है कि इनको कॉन्ट्रैक्टर्स को देता है जो जिसके कॉन्ट्रैक्ट मोर देन 20 करोड़ के ऊपर जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसमें ये एप्लीकेबल होता है, प्रोवाइडेड हम अपने टेंडर कंडीशन में उसको. इसका मतलब ये हुआ कि जब कभी काम होता है तो कॉन्ट्रैक्टर्स मेजर करते हैं, ना कि जो डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स मेजर, लेकिन मेजर करते हैं कि जो फिर उनका एक्सक्यूटिव होगा, उनका जो इंजीनियर होगा वो मेजर करेगा. लेकिन अपने जो एक्सक्यूटिव हैं, जो IAW है, SSCs हैं, ANs हैं, DNs हैं, उनके समक्ष करेगा, उनके समक्ष करेगा, और लेकिन काम वो करेगा. तो ये कॉन्सेप्ट नया दिया गया है, क्योंकि जैसा काम करते हैं जो कॉन्ट्रैक्टर्स बेचारे, उनको पेमेंट नहीं मिलती टाइम पे, और मेजरमेंट विटनेसिंग के लिए भी हमारे लोग जाते नहीं, प्रवर्ट उनके जो प्रायोरिटीज हैं वो अलग होते हैं. तो उनका जो काम करने के बावजूद एक एक महीना रुकना पड़ता है मेजरमेंट्स लेने के लिए. तो बोर्ड ने ये सोचा है कि भाई हम जो बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारा ह्यूज पेमेंट इन्वॉल्व होता है, करोड़ों के रुपये का इन्वॉल्व होता है, इट इज नॉट गुड फॉर दी एजेंसीज टू वेट फॉर द पेमेंट फॉर द वर्क्स हैविंग ह्यूज वैल्यू. तो वो क्या किए हैं बोर्ड ने, एक कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया है. वो उसके बारे में हम इस डिटेल डिस्कस करेंगे आने वाले स्लाइड्स. उसी तरह और एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है पे ऑर्डर बुक्स. पे ऑर्डर बुक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट. इट्स ए मनी वैल्यू बुक, आपको पता है. सो ये मनी वैल्यू बुक्स को भी बहुत केयरफुली यानी मेंटेन करना पड़ता है. अभी तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस आए हैं इसमें पे ऑर्डर बुक्स में. नाउ वी कैन नॉट यूज फॉर ऑल पेमेंट्स. There are very few payments are being paid through this pay orders. हम उसको भी discuss करते हैं. और important जो चीज़ है, whenever we go on inspections of the executive office, हमें वहाँ के agreements भी देखना. ये तो बहुत सारे चीज़ें हैं, इसमें भी details देखते हैं, लेकिन agreements, उसका progress of the work, एक agreement execute हो जाता है, उसके बाद में जो उसका financial progress है, उसका fiscal progress है, उसको check करना है. क्योंकि एक
बार एग्रीमेंट हो जाता है तो एक्सक्यूज दे रिफ्लेक्स तो उनको ये they are not very concerned about the procedure. They are not very concerned about the correspondence. हमें रेगुलरली the contractor से correspondence करना पड़ता है और वो correspondence is very very vital document as far as the contract is concerned. क्योंकि अगर कुछ lapse होता है अगर administrative side से और contractor से जो lapse होता है तो ये correspondence जो हम करते हैं contractor से वो बहुत ही important document होता है in case of arbitrations. सपोर्ट केसेस तो इसलिए हमें प्रोग्रेस जैसे जैसे अपना हमारा जो फील्ड ऑफ कॉम्पिटिशन है और जो फिजिकल प्रोग्रेस है उसको मैच करते हुए अगर फिजिकल प्रोग्रेस बराबर होता नहीं है तो देन वी विल हैव टू राइट टू दी कॉन्ट्रैक्ट सेइंग दैट भाई आपका जो पीरियड ऑफ कॉम्पिटिशन है 3 महीने लेकिन अब 2 महीने हो गए आपने काम शुरू नहीं किया है अगर आप इमिडिएटली काम नहीं शुरू करते हैं तो देन हम उसको कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करना पड़ सकता है लिखा हो अपने अगले साहब ने उसको कुछ रिमेंड किया ये एक चीज है हमें इंपॉर्टेंट इसलिए अग्रीमेंट्स को भी हमें चेक करना है और क्या नाम क्या देखेंगे हम
that they have been prepared and maintained the prescribed form. Importance. So all these initial records, you must see that they are preparing the prescribed form. As I think, rough note ban diya hai bhai, ye hi hamara field book hai, ye hi hamara purchase order book hai, ye hi hamara agreement. Aisa nahi hota. So it has to be maintained in the prescribed format. And as for the procedure stipulated, hai, aapke jo PC hai, aapke jo PhD hai, unhone diya hai which procedure, accounts wale ne kuch suggest kiya hai, बोर्ड्स में लिखा हुआ है, मैनुअल्स में लिखा है, उसके हिसाब से आपका जो भी इनिशियल रिकॉर्ड है उसको मेंटेन करें. एंड देयर अर्थमेटिकली करेक्ट इसको भी मैम है कि भाई आप जो मेंटेन्स करें वो अर्थमेटिकली करेक्ट है नहीं, और उसमें जो कंटेंट्स है वो फैक्चुअली करेक्ट है नहीं. सो दीज आर दी पॉइंट्स, सो दैट दे हैव बीन प्रिपेयर्ड एंड मेंटेन्ड इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म एंड प्रोसीजर स्टिपुलेटेड एज पर द प्रोसीजर स्टिपुलेटेड एंड दे आर अर्थमेटिकली करेक्ट फैक्चुअली. Whatever we see, हम पूछ सकते हैं कि इसका sanction क्या है, इसका approval क्या है, इसका concurrence क्या है. So these things we can ask. If they give you, we can ask some more records. Suppose if they are not able to produce the records, हम उसको बोलेंगे, उसके boss को बोलेंगे, ये को बोलेंगे, ये को बोलेंगे, sir, I have asked this record, but during our inspection they did not produce this record. So that also can be an objection for you. As I say, आप reasonable मांगना है. जो भी रिकॉर्ड है तो आज सर याद नहीं और प्रिंट लग गया है, हम आपको कल परसों देंगे. ठीक है, कल परसों तो देना जरूरी है. अगर मानते हैं आप कुछ लगता है कि भाई फील्ड में कुछ मैंने गड़बड़ लग गई है, तो यू कैन इवन गो टू द फील्ड. नॉट ओनली योर इंस्पेक्शन इज नॉट ओनली लिमिटेड टू दी ऑफिस, भाई आप जब आप इंस्पेक्शन पे जाते हैं, सो यू आर नॉट ओनली एन इंस्पेक्शन ऑफिशियल, यू आर ऑल्सो ए गाइड टू. और इसके अलावा आपको जानकारी मिलेगी, आप उससे अच्छा बिहेव करेंगे, बर्ताव करेंगे, तो आप समझाएगा सर ये ऐसा चीज़ है, ऐसी ऐसा होता है. सो एवरी अकाउंट्स ऑफिसर, सेक्शन ऑफिसर, यू मस्ट ऑल्सो नो दी टेक्निकल, नॉट द वेरी डिटेल, उसको अर्थवर्क क्या है, अर्थवर्क की इम्पैंडमेंट क्या है, कटिंग क्या है, क्रॉस सेक्शन क्या है, ये सभी चीज़ें आपको जानकारी हो सकती है वहाँ जाने को. जो भी ऑफिशियल्स हैं वो पहले क्वेश्चंस करते हैं, उसी पे क्रॉस क्वेश्चन. उसी तरह आप भी आप ये करिए, सर मैं मुझे अपनी इंस्पेक्शन के तौर पे नहीं आया हूँ, आई हैव कम हियर टू लर्न एंड आल्सो टू गाइड यू, मैं आप सीखेंगे भी और आपको गाइड भी करेंगे. सो आपका जो इंस्पेक्शन होने के बाद, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ योर इंस्पेक्शन, आप उसको ऐसा एक प्रश्न देना चाहिए कि भाई सही भी ये जो इंस्पेक्टिंग ऑफिशियल्स हैं वो हमारे गाइड, क्योंकि के बाद जो भी स्टाफ बनकर हमारे जो अकाउंट स्टाफ है, हमारे जो सेक्शन ऑफिसर्स हैं, हमारे जो ऑफिसर्स हैं, दे आर मोर नॉलेजेबल इन टर्म्स ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस देन दे, ये आप ध्यान रखें. यू आर आपको ज्यादा मालूम है, आपने एग्जाम्स लिखे हैं, आपके पास कोर्स एंड मैनुअल्स हैं, आप पढ़ते हैं उसको, उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है. आपके जो एक्सटेंड ऑर्डर्स आते हैं बोर्ड से उसको पढ़ते हैं, आपको ऐसे भी मालूम है शेड्यूल ऑफ आवर्स मालूम है, पंप पे हु इज कॉन्फिडेंट मालूम है, हु व्हाट इज प्रोसीजर क्या है ये भी मालूम है. तो वो ये जानते हैं कि ये वो एक्सपेक्ट करते हैं कि हम उनको जाएं और उनको गाइड भी करें, क्योंकि हम देखेंगे कि कुछ सर्विस रजिस्टर मेंटेन हो रहा है, आदमी लीव रिकॉर्ड मेंटेन हो रहा है, उनको पता नहीं कि लीव रिकॉर्ड लीव कितने दिन में एक एलिजिबिलिटी दी जाती है, कितने दिन में एक एलिजिबिलिटी दी जाती है, तो लोग गलत करते हैं, तो उसको समझाना भाई नॉट है. अगर मान लो अगर बहुत सारा ही गलती हुई है तो आप उसको ऑब्जेक्शन ले सकते हैं, लेकिन छोटे छोटे जो गलतियाँ हैं उनको आप बोल सकते हैं कि भाई ऐसा ऐसा करो, तो नेक्स्ट टाइम जब जाएंगे फिर उसको वो सही करेंगे सर. सो यू आर नॉट ओनली इंस्पेक्टिंग ऑफिशियल, यू आर ऑल्सो इन गाइड. ठीक है, तो अभी जो भी सैंक्शन वो देखो, मान लो एक सैंक्शन लेते हैं, दूसरा आइटम इस्तेमाल करके सैंक्शन लेते हैं,
for the current item for the operating sanction in this respect is this. So आप you are a guy, ठीक है? तो और आपको क्या भी देखना है? तो the expenditure record has been incurred by officer competent. तो ये करना है, उसको करना है, तो ये करना है, उसको करना है, तो आपका जैसी है, उसको जो करना है, वो करना है. लेकिन जो ये का काम है, ऐसी नहीं कर सकते. So like this you must see that the expenditure on any transaction do not involve in breach of any canons of financial propriety. आप तो normal canons of financial propriety. तो आपको हर चीज इस नजर से देखना चाहिए कि भाई कहीं इसमें कैरेंस ऑफ फाइनेंशियल प्रॉपर्टी के लाभ तो हुआ नहीं है, इस तो हुआ नहीं है, इसको देखो. सो दैट द एक्सपेंडिचर रिकॉर्डेड इज कवर्ड बाय प्रोविजन इन द सैंक्शन बजट. आपने एक्सपेंडिचर इंटर किया है, आपने एम एडजस्टमेंट मेमो रेज किया है, आपने एक बिल प्रोसेस किया है, तो आपको जो एग्जीक्यूटिव है ही हैज टू एंश्योर दैट It is covered by a sanctioned estimate, sanctioned proposal, and it has adequate budget. आपको ये budget कहाँ देखेंगे? आपको एक liability register है, is called a liability register. It was there initially in the engineering code. उसके बाद में वो delete कर दिया गया है. लेकिन it's a good book actually. I don't know why the liability register has been deleted from the engineering code. आपका अगर आप 1950 edition देखेंगे, 1950 एडिशन देखेंगे तो उसमें लायबिलिटी रजिस्टर का फॉर्मेट भी है. उसमें सिंपल कुछ नहीं है, वो आपके क्या क्या कमिटमेंट्स हैं, आपका क्लाइंट कितना है, आपने ये साल कितने बिल्स भेजे हैं, कितने एडजस्टमेंट भेजे हैं, कितना बैलेंस है. इट इज एक लेजर, ये लोग लिखा चुका है आपके फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन का, आपके फाइनेंशियल कमिटमेंट्स का, आपके फाइनेंशियल पेमेंट्स का. अगर ये सिंगल बुक अगर आप उसको इंसिस्ट करेंगे सर आप इसमें तो नहीं है, लेकिन आप एक लायबिलिटी रजिस्टर आप उसके फॉर्मेट दिखा दीजिए लायबिलिटी रजिस्टर का, तो लेट इट मेंटेन. तो अगर लायबिलिटी रजिस्टर मेंटेन करेंगे तो ये सभी चीजें देख पाएंगे, वो बजट है नहीं है, सैंक्शन एस्टिमेट है, ये चीजें. इसके बाद में हर सैंक्शन एस्टिमेट और बजट एस्टिमेट बजट को भी हम वहाँ भी देखते हैं, हेडक्वार्टर्स में डिफेंस फाइनेंस अच्छे से देखते हैं, लेकिन वहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि भाई व्हाट इज योर प्लान एंड व्हाट आर योर कमिटमेंट्स, आप देख सकते हैं. So, उसके बाद फाइनली अंदर द चार्जेस करके क्लासिफिकेशन, फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एक बार एक ये लोग इनिशियली क्लासिफाई कर देते हैं एक्सपेंडिचर को, वो सीधा जाता है आई पास में, और उसके बाद में आई पास में भी आप हमारे जो कंपाउंड ऑफिसर सेक्शन ऑफिसर से भी ज़्यादा टाइम नहीं रहता है देखने के लिए. तो आपको देखना चाहिए, टाइम निकाल के देखना चाहिए. अगर नहीं देख पाए तो ऐसे जब इंस्पेक्शन भी जाते हैं आप, तो जब आप देख सकते हैं कि एक्सपेंडिचर जब करेक्टली क्लासिफिकेशन है, अगर नहीं है तो उसको समझाना चाहिए नॉट करेक्ट प्रोसीजर, तो क्लासिफिकेशन इसका ये रहना चाहिए, तो उनको उनको गाइड भी करिए. अगर मान लो कुछ ज़्यादा ही मिसक्लासिफिकेशन हो रहा है तो फिर ऑब्जेक्शन ले लीजिए. अगर कुछ एक्सपेंडिचर डिबेटेबल है, तो अगर मेजरमेंट पर डिबेटेबल है और कॉन्ट्रैक्ट इज रिफ्यूजिंग, तो उन चीज़ों को आप कहीं रिकॉर्ड करके रखना चाहिए ताकि फाइनली सेटल. और किसी अमाउंट को रिकवर करना है किसी के पास, एम्प्लॉय के पास और कॉन्ट्रैक्टर के पास, उसको भी एक रजिस्टर में एंट्री करके रखना चाहिए इनिशियल के बाद. सो दीज आर द बेसिक चेक्स, जनरल प्रिंसिपल्स फॉर चेकिंग ऑफ एनी बुक इन द एक्सक्यूटिव ऑफिस. चलो हम देखते हैं अब मास्टर रोल्स एंड ड्यू रिकॉर्ड्स. जैसे कि आई वॉज डिस्कसिंग अर्लियर दैट now master rules and the new records are maintained only in the field expertise like civil engineering, PW hai, PN office hai, IOD office hai, jahan par zyada labor hai wahan par hota hai, baaki ke chote chote offices ke jo master rules and new records, attendance to maintain hota hai, attendance maintain hone ke baad attendance will be sent to the personal office, to wahan par personal office mein isko consolidate karte hain wahan par. तो जब कभी आप इंस्पेक्शन करते हैं, अगर मान लो किसी जो एक्सक्यूटिव ऑफिस में आपको कुछ डिस्क्रिपेंसी दिखती है अटेंडेंस में या मास्टर रोल्स में, तो उस डॉक्यूमेंट लेके आप पर्सनल ऑफिस भी जाइए और वहाँ पर चेक करिए. ये नई बात आपको मैं मेरे ख्याल से मोस्ट ऑफ यू मस्ट बी नोइंग. सो यू मस्ट ऑल्सो सी दी करेक्टनेस ऑफ दिस एंट्रीज एंड रिकॉर्ड्स एट दिस existing in DPO office also, because we go to senior DPO office to do inspection, generally we don't go,
डेटो भी बहुत बहुत बड़ा ऑफिस होता है, सो तो जब कभी आप एक्सक्यूटिव ऑफिस स्पेशल करते हैं तो वहाँ पर आप पॉइंट्स नोट कर लीजिए कि अगर कुछ लीव रिकॉर्ड्स में कुछ गड़बड़ है, मस्टर रोल्स में कुछ गड़बड़ है, कुछ इंक्रीमेंट में गड़बड़ है, आबसेंट नोट है, चीज़ों को आप रिकॉर्ड कर लीजिए, आप क्लास चेक कर लीजिए, पर्सनल ऑफिस आपको बहुत सारा डिस्क्रिप्शन मिल जाए। मैंने कहा सारे पार्टिसिपेंट्स अगर आप अगर आप इंस्पेक्शन सेक्शन में हैं तो आप क्रॉस चेकिंग का कॉन्सेप्ट भी रख लीजिए, यहाँ पर चेक करिए और इसका क्लास रेफरेंस वो बोलेंगे एसएससी बोलेंगे। तो अपडेटिंग पीरियडिकल वेरिफिकेशन अटेस्टेशन होना चाहिए,
ऐसा नहीं क्या खाली आप मार्क करते जा रहे हैं, कोई देख ही नहीं रहा है उसको। लास्ट प्रीवियस इंस्पेक्शन जो भी करते हैं उसको वेरीफाइड स्टैम्प्स यानी सिग्नेचर होना चाहिए, लेकिन हमारे लोग करते नहीं जाके क्योंकि उतना टाइम नहीं होता है। एक दो दिन के लिए जाते हैं, उनके पास 100 रिकॉर्ड्स होते हैं, कभी कभी ऑडिट वाले आके करते हैं, लेकिन अकाउंट्स के इंस्पेक्शन में वो नहीं करते। तो आप सैम्पल करिए, आप देखिए कौन बंदा रेगुलर एब्सेंट रह रहा है, कौन बंदा उसको हैबिचुअल एब्सेंटी है, उसके रिकॉर्ड देखिए, उसमें जरूर साइन करिए उसको रिकॉर्ड करते हैं, क्योंकि ताकि वो टाइम पर ना हो। अगर आप उसको छोड़ देंगे तो फिर वो रेगुलर हो जाएगा, वहाँ पर ही रेगुलराइज कर देंगे, वो लोग फिर से एक बना देंगे और अटेंडेंस दे देंगे उस पर, फिर वो रेगुलराइज हो जाएगा। तो इसीलिए वेन एवर यू गेट एन अपॉर्चुनिटी यू मस्ट मेक एन एंडोर्समेंट देयर एंड यू मस्ट मेक ए मेंशन इन योर रिपोर्ट ऑल्सो कि इसका इसका ऐसा था, इसका डिसिप्लिन थी, इसका इंक्रीमेंट ये पोस्टपोन नहीं हुआ है, इसका जो ड्यू इनकरेक्ट ट्रीटिंग हो रहा है उसको 8 दिन देना चाहिए या 15 दिन दिए, ये सब भी आपको लिखना चाहिए। ठीक है, तो अभी अगर प्रोसेस है अपलोडिंग डाटा HRMS, अगर है एज पर दी एग्जिस्टिंग इंस्ट्रक्शंस जो भी HRMS में इनको अपलोड करना है, तो हुआ नहीं है अब देखना, क्योंकि थोड़े दिन के बाद यू डोंट हैव एनी फिजिकल रिकॉर्ड्स, एवरीथिंग इज अवेलेबल ऑन HRMS, इवन लीव अटेंडेंस नहीं तो लीव उसमें HRMS में अपलोड करना पड़ेगा। तो ये भी हमें देखना है कि भाई HRMS में जो भी इंस्ट्रक्शन है डिपेंडिंग ऑन दी उसकी रेलवे रेलवे अभी यूनियन में अलग अलग किस्म के टारगेट्स होते हैं, अलग अलग किस्म के सेक्शंस होते हैं, तो उसके हिसाब से आपको अपलोडिंग ऑफ डाटा HRMS को शुरू करना है। और एब्सेंस इंडोर पे LWP में ऑलरेडी बात किया हूँ, तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखना है, कंटिन्यूस एब्सेंस है तो उसका इंक्रीमेंट मोर देन 1 मंथ है तो इंक्रीमेंट पोस्टपोन हो जाएगा, अगर महीने में उसके कम से कम 10 दिन ऐसा है तो उसका जो एक एलएमपी कट हो जाएगा 11 दिन के लिए, एक एलएमपी कट हो जाएगा, ये तो आपको पता है। तो इन चीज़ों को भी हमें ध्यान देना है, स्पेशली व्हेन यू गो फॉर एन इंस्पेक्शन। और फिर से कह रहा हूँ मैं कि आपका जो इंस्पेक्शन शुड नॉट एंड ओनली विद द एग्जीक्यूटिव ऑफिस, शुड क्रॉस चेक इंडियन ऑफिस, शुड क्रॉस चेक पर्सनल ऑफिस ऑल्सो। ठीक है, करेक्टनेस ऑफ क्रेडिटिंग एप्लीकेबल, ये भी होता है कैलकुलेशन में वो लोग एड तो देते हैं लेकिन उसका कैलकुलेशन गलत हो जाता है, तो वो भी आप सैम्पल देखेंगे, अगर थोड़े हैं 50 है 25 हैं तो आप फुल चेक करेंगे, अगर 100 हैं सैकड़ों आए तो आप प्रपोजिशन देखेंगे कि सैम्पल देखेंगे। और उसके बाद में आप देखते हैं इरेगुलर ऑपरेशन ऑफ पोस्ट, मतलब आपका सैंक्शन कितना है, उसके बाद एक्सेस ऑपरेशन भी होता है, सैंक्शन स्टेन होता है 100 लेकिन एक्सेस ऑपरेशन 120, इसके बारे में आप बड़ी पट्टी होना चाहिए। तो अनसैंक्शन पोस्ट है, इसके बारे में आप पैरा लिखना ही है, और पैरा लिखना ही नहीं है उसको मॉनिटर भी करना है कि भाई इतने पोस्ट है, फिर इसको रेगुलराइज करो और इसको ट्रांसफर करो सरेंडर, इन चीज़ों पे हमें बहुत ध्यान देना है। अभी एक्चुअली जो अनसैंक्शन पोस्ट होते हैं, जो वर्क चार्ज पोस्ट होते हैं, वो थोड़ा हायर लेवल ऑफिसेस में होते हैं, जैसे कि CDN ऑफिस और AN ऑफिस में। बाकी के जो यहाँ पर होते हैं, जो सैंक्शन पोस्ट रेवेन्यू पोस्ट होते हैं, उसमें भी दूसरे यूनिट में कम होते हैं, यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। तो उसके लिए एक रेगुलराइजेशन का प्रोसेस होना चाहिए, ऐसा नहीं कि अब मर्जी में आप ऑपरेट का आपका कब सैंक्शन इतना है लेकिन आप ऑपरेट उससे ज़्यादा कर रहे हैं। वैकेंसीज होते हैं तो उसकी वो वैकेंसीज के एक्सटेंड ऑफ वैकेंसीज वे आर आउटसोर्स कर रहे हैं। अब जो भी कॉन्ट्रैक्ट आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट है, तो हम ये देखना है कि आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट हैज बीन एडमिट ओनली वैकेंसीज, और आपके NCM नाम से उसके हिसाब से होना चाहिए। अनसैंक्शन पोस्ट को हमें अपडेट करेंगे और उसको अपने अपने इंस्पेक्शन रिपोर्ट में इंक्लूड करेंगे। उसके बाद रोज का हो गया, उसके बाद देखते हैं
सर्विस रजिस्टर हमने ऑलरेडी बहुत सारी चीजें ऑलरेडी डिस्कस है. प्रॉपर एंटिटी मेंटेनेंस, अपडेटिंग ऑफ एंट्रीज एंड पीरियोडिकल वेरिफिकेशन भी होना चाहिए. सर्विस वेरिफिकेशन भी होना चाहिए, अटेस्टेशन भी होना चाहिए. जब कभी इंक्रीमेंट होता है, जब कभी प्रमोशन फिक्सेशन होता है, उसमें अटेस्टेशन होना चाहिए. कभी ऑल जो इंक्रीमेंट प्रमोशन एंट्रीज एंड अदर पे रिलेटेड एंट्रीज, सर्विस रिलेटेड एंट्रीज को एंट्री होना है और उसका अटेस्टेशन. अगर इंक्रीमेंट पोस्टपोन होता है तो पोस्टपोनमेंट ऑफ इंक्रीमेंट ड्यू टू एब्सेंस डोंट पे, इसको भी हमें रिकॉर्ड करना है. एंट्रीज रिगार्डिंग अनऑथराइज्ड एब्सेंस, अनऑथराइज्ड एब्सेंस का एंट्री भी इसमें होना चाहिए लीव चार्ट्स में. इसमें अगर ज़्यादा है तो हम उसको ऐसा भी एंट्री कर सकते हैं, लेकिन सर्विस पेनाल्टी सभी चीज़ों का एंट्री होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए. ये हम देखते हैं क्योंकि हम कभी इंस्पेक्शन जाते हैं तो देखते हैं कि जो साल है दो साल पहले का है एंट्री, उसके बाद में एंट्री not acceptable, is objectionable. तो हम उसको देखेंगे कि भाई ये रजिस्टर्स हैं, इसमें अपडेट नहीं हुआ है तो इसको अपडेट करिए और हमें फिर उसका फीडबैक दीजिए. हम इंस्पेक्शन रिपोर्ट जब इश्यू करते हैं तो उसका फीडबैक भी मांगेंगे, फीडबैक भी मांगेंगे और बाद बीच बीच में हमें चक्कर भी लगाएंगे. और एक इंस्पेक्शन डालिए कि भाई हमने 3 महीने पहले आपका ऑफिस इंस्पेक्शन किया था, ये डिस्क्रिपेंसीज नोटिस किए थे, आपने इसको क्या किया. बीच में भी कर सकते हैं, वी कैन हैव अ प्लान आल्सो. जब आप काम करना चाहते हैं नोबडी विल स्टॉप, नो ऑफिसर विल स्टॉप यू सर. ये चीज़ें हमने नोटिस की थी, हमने इंस्पेक्शन रिपोर्ट दिया है लेकिन वहाँ से कुछ अपने रिव्यू नहीं आए, हम फिर और एक बार चेक कर जाके आइए, नोबडी विल स्टॉप. तो ये चीज़ें सर्विस रजिस्टर्स के. उसके बाद में जो लीव रिकॉर्ड्स, जो सर्विस रजिस्टर्स, ये दो चीज़ों के बाद हम देखते हैं मेजरमेंट बुक्स. मेजरमेंट बुक्स आपको जनरली यही ऑफिस मिलते हैं, एन ऑफिस मिलते हैं, एन ऑफिस और यही ऑफिस इसमें कभी कभी के बाद भी होते हैं एस एस सी के पास, क्योंकि उनको भी रिकॉर्ड करना होता है मेजरमेंट. सो व्हाट इज द मेजरमेंट बुक? मेजरमेंट बुक इज एन इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट ऑफिस विच इज यूज फॉर रिकॉर्डिंग द मेजरमेंट्स और रिकॉर्डिंग द डिटेल्स ऑफ द supply of stores, so that we can make a payment. So based on the measurements recorded in the measurement book, the payment is arranged either for execution of a work or for supply of material supply होने दो या execution of work होने दो, इसका जो measurement है, the measurement books में इसको record किया जाता है, उस basis पे हम payment देते हैं. इसलिए this is very very important topic. और ये मेजरमेंट बुक जब ये अरे एक बार बुक खत्म होने के बाद जो पेजेस खत्म होने के बाद इसको 10 साल प्रिजर्व करना है, 10 इयर्स. सो इट्स इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, हैज टू बी मेंटेन्ड वेरी कॉशियसली एंड विद द लॉक एंड की ऑफ द ऑफिसर इन चार्ज. ये सबको इट इज नॉट केप्ट ओपन. तो हम जब कभी इंस्पेक्शन करते हैं तो उनसे पूछेंगे सर ये हमें थोड़ा मेजरमेंट बुक कभी हम चेक करना, तो वो देंगे वही मेजरमेंट बुक से ये मेजरमेंट बुक का मूवमेंट रजिस्टर. तो मूवमेंट रजिस्टर से मेजरमेंट बुक चेक करना. The measurement books should be considered as very important document. All the measurements belong to a division. All the measurement books belong to the division should be numbered serially. You can give them the serial number on the end. And a movement register has to be maintained. This is very important. आपके पास 50 movement sorry measurement books हैं. So 50 आपको जो आप किया 50 measurement books. तो उसमें आपने कितने issue किए हैं? कितने को issue किए हैं? कितने officers को issue किए हैं? और कितने वापस आए और कितने आपके पास प्लेन बुक्स अवेलेबल है, ये सब चीज़ें आपको एक मूवमेंट लिस्ट ऑफ दी मेजरमेंट बुक्स रहता है, उसे 100% चेक करना चाहिए. क्योंकि हम देखते हैं कि मेजरमेंट बुक्स गायब हो जाते हैं. हम इसको ध्यान में देखते हैं कि मेजरमेंट बुक का भी एक रिकॉर्ड होता है, उसको भी देखना है. मेजरमेंट्स कैसे होते हैं, ये ऑलरेडी हमारे जो एक बंदा होता है मदद दिए वो चेक कर लेता है, और जब बिल पास होती है जब भी चेक. लेकिन थोड़े और पॉइंट हैं, हम उसको डिस्कस करेंगे, हम क्या देखना है ड्यूरिंग मेजरमेंट्स. लेकिन द फर्स्ट थिंग इज द मूवमेंट रजिस्टर ऑफ द मेजरमेंट्स. इसमें इट हैज टू मेंटेन डिवीजन वाइज. सो इसमें होगा द सीरियल नंबर ऑफ ईच बुक, द नेम एंड डिजाइनेशन ऑफ द पर्सन टू हूम इट इज इशू, किसको इशू किया गया है, किस दिन इशू किया गया है और किस दिन रिटर्न आई है. सो दैट द इवेंचुअल रिटर्न ऑफ द डिविजनल ऑफिस मेजरमेंट बुक्स इज पॉसिबल. आपका जो डिविजनल ऑफिस के 100 बुक्स हैं
तो उसमें आपको पता चलना चाहिए पूरा रिकॉर्ड। इसमें सर हमने 25 इशू किया है एसएससी को, 25 इसको इशू किया है, 25 में से वापस आए हैं इतने वापस। सो यू शुड हैव द बैलेंस, आपको नीचे लेखा जोखा होना चाहिए जो भी आपके विजय में से कहाँ कहाँ है, कितने वापस आए हैं, कितने खत्म हुए हैं। ये बंडल बना के 100 में से हमने 50 इस्तेमाल हो गए, 50 रिटर्न आ गए, तो बंडल बना के यूज गुड्स, तो उसके यूज गुड्स को भी देखिए कि भाई प्रॉपरली पूरा कुछ कहीं पेजेस लिफ्ट ओवर तो नहीं है किसी ने ना कहीं, उसमें भी आप अगर बंडल बंडल बना के हैं तो बंडल भी खोल के देखिए, सैम्पल चेक कर लीजिए किस तरह वो इस्तेमाल किए गए हैं और कुछ उसमें एक्ट्रीज वो सभी आप देख सकते हैं। ये स्मॉल रजिस्टर ये सिमिलर रजिस्टर शुड ऑल्सो मेंटेन सब इन ऑफिस में भी होगा और यही ऑफिस जो एस एस सी ऑफिस में, तो वहाँ पर भी सिमिलर डिटेल्स होंगे उसके। बुक्स नो लॉन्गर रिन्यूअल शुड बी ड्रॉन प्रॉम्प्टली, शुड बी विड्रॉन प्रॉम्प्टली इवन दो दे आर नॉट कम्प्लीट, अगर मान लो कम्प्लीट रिटर्न भी नहीं हुआ है तो उसको वापस देना चाहिए कि उसको नो मोर इट इज। सो दोज बुक्स कैन बी यूज फॉर अदर वर्क्स, 50-100 पेजेस में से 75 पेजेस इस्तेमाल, 25 पेजेस लेफ्ट ओवर है तो वहाँ तक फिर हम दूसरे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो इवेंचुअल रिटर्न ऑफ ऑल मेजरमेंट, इवेंचुअल लास्ट में जो रिटर्न ऑफ मेजर बुक सिस्टम बना, हमें इंसिस्ट करना है कि भाई पूरे जो बुक्स इशू किए गए हैं उसको वापस आना है, दे शुड बी केयरफुल प्रिजर्व फॉर 10 years, 10 years को उसको प्रिजर्व करना। सो रिकॉर्डिंग हमने देखा मेटीरियल सब मेजरमेंट बुक्स, मान लो एक मेजरमेंट बुक्स का क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन आता है एग्जामिनेशन, अब तो मेरे ख्याल से अगर ऑब्जेक्टिव टाइप अगर लाया तो इसमें से कौन से भी आ सकते हैं, उसमें पूछा होगा पर हाउ मेनी डेज दी मेजरमेंट बुक टू बी प्रिजर्व, वेदर वेदर दी पार्शियली यूज्ड एमपीस टू बी यूज्ड फॉर फर्दर वर्क्स, यस। तो इस तरह इसी में से हम आप क्वेश्चन बने जाए, इसी में से क्वेश्चन बने, मतलब यूनिवर्सल रिकॉर्ड्स का इसमें से 100 क्वेश्चन बन जाए किसी वजह, मतलब क्या है सो यू मस्ट बी अवेयर वेदर इट इज ऑब्जेक्ट टाइप सब्जेक्ट टाइप, सो ऑल दिस थिंग्स विल बी कवर्ड। सो ऑल मेजरमेंट एक्सेप्ट अर्थवर्क क्रॉस सेक्शन, जो अर्थवर्क क्रॉस सेक्शन होते हैं अर्थवर्क यानी कटिंग एम्बैंकमेंट उसके अतिरिक्त सभी वर्क्स के मेजरमेंट्स हमें मेजरमेंट बुक्स में अवेलेबल होते हैं, दूसरे और थोड़े एग्जम्पशन है उसको भी देखते हैं, पर लार्ज वर्क्स सेपरेट मेजरमेंट बुक में भी सेट अप होते हैं। एक लार्ज वर्क है, लार्ज मतलब 20 करोड़ का है, 10 करोड़ का है, 5 करोड़ का है, उसमें एक सेपरेट बुक है उसको लिखिए गए ये नाम नेम ऑफ वर्क है, उसमें जब जब तक वो वर्क कंप्लीट नहीं होता सभी उस वर्क के जो मेजरमेंट्स है वर्क डन जो भी काम हुआ है उस वर्क के मेजरमेंट के उसके मेजरमेंट्स को लिखिए। अगर छोटे छोटे वर्क्स हैं तो एक मेजरमेंट बुक 2-3 वर्क्स के लिए डिपेंडिंग ऑन द वॉल्यूम ऑफ द ट्रांजैक्शंस आप मेंटेन कर सकते हैं, इट इज अप टू आप टू दी एग्जीक्यूटिव ऑफिस, हम उसमें उसको आर्गुमेंट करेंगे, हम यही केवल आर्गुमेंट करेंगे यही इंश्योर करेंगे कि दे आर प्रॉपरली मेंटेन प्रॉपर मूवमेंट रजिस्टर इज मेंटेन फॉर द मेजरमेंट बुक्स। तो ईच सेट ऑफ मेजरमेंट शुड कमेंस विद एंट्रीज, उसमें एंट्रीज क्या क्या होनी चाहिए, फुल नेम ऑफ वर्क एज गिवन इन द एस्टीमेट, जो टेंडर में जो एस्टीमेट यूज फुल नेम ऑफ वर्क है, सिचुएशन ऑफ द वर्क कहाँ पर वर्क हो रहा है, नेम ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एजेंसी का नाम क्या है, नंबर डेट ऑफ अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्टर, और आप उसको ड्यू डेट भी लिखिए जो कि वो भी इम्पॉर्टेंट है, ड्यू डेट एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप क्या सब लिखा, अब इस जो कोड में लिखा हुआ है यही नहीं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी लिखिए, और वर्क ऑर्डर इशू इन इस फेवर इसका वर्क आर्डर है वो भी लिखिए, डेट ऑफ कमेंसमेंट एंड कम्प्लीशन ऑफ वर्क, डेट ऑफ कमेंसमेंट कब होना है इसका कम्प्लीशन कब होना है एंड डेट ऑफ मेजरमेंट, ये सभी चीज़ें आपको आपको स्टार्टिंग में लिखनी होगी, उसके बाद पूरे अग्रीमेंट क्वांटिटी इतना है, कितना ऑलरेडी काम हो चुका है, कितना बिल हो चुका है, अभी अभी जो मेजरमेंट क्या है और बैलेंस कितना करना है, दीज आर दीज आर द कमेंट्स दीज आर दी कॉलम्स दीज आर द कॉलम्स वेयर इट वी हैव टू फिल रिकॉर्ड मेजरमेंट्स। Case of material supply, name of the supplier, purpose of the supply, number and date of the agreement with the supplier and order of supply, ये सब चीजें। Case of purchase order, ऊपर का जो है agreement है, दूसरा है purchase order,
So date of commencement, supply is available for the three. And should end with the details of the person making the measurement. So calling about measurement phone कर रहा है. उसका designation क्या है वो भी इसमें होना चाहिए. उसके बाद जब test check करेगा सब. तो all these things there has to be. और क्या डिटेल चाहिए हमें इसमें मेजरमेंट बुक्स में ये थ्रू शुड इंश्योर दैट द पेजेस ऑफ द बुक मशीन नंबर ऐसा नहीं कि मैनुअल नंबर ही नहीं है इसमें ये मशीन नंबर है 1 to 100 1 to 50 उस मशीन नंबर होना चाहिए और उसमें नो पेज शुड हैव एनी इसमें एरेज डिफेज डेंटिस नहीं होना चाहिए शुड नॉट हैव एनी इरेज also has to be illegible. Clear होना चाहिए. Clear होना चाहिए. Cuttings नहीं होने चाहिए. Weight नहीं होने चाहिए. उसपे rubber cement के पीछे ऐसा नहीं होता. अगर कुछ entry गलत होगी तो उसको strike off कर देंगे. Miss कर देंगे. इससे fresh entry करना चाहिए. जब mistake भी made, it should be corrected by crossing out the incorrect word or figures and the rewriting the correct words or figures. And the correction thus made should be initialed and attested. Attestation करना चाहिए. The entries be made directly in the measurement books. और ऐसा होता है कि measurement book का मतलब है अब जो भी काम होता है field में वो काम का measurement इसमें record किया जाता है. तो measurement book हम site पे ले जाएंगे वहाँ का वहाँ आप उसको measure करेंगे. This is written in the engineering world ऐसा करना चाहिए. लेकिन generally ऐसा होता नहीं है. The experience what they will do, they'll record all these books on a rough come to office, sit and meet. क्योंकि फिर उसको corrections करना दिक्कत हो जाती है. इसलिए वो लोग क्या करते हैं पहले एक rough notebook पे लिखे थे बाद में फिर आके उसको record permanent record उसमें लिखे मतलब entry करते हैं. तो उसी के बाद उसी पे फिर ये test check भी करते हैं. ठीक है. लेकिन इसमें लिखा हुआ है कि this has to be directly in the measurement book at the site of work. The copying of entries, rough notebook or similar record is strictly prohibited. ये भी लिखा हुआ है. The copies of जो measurement book में copy उसके book से copy कर रहे हैं तो it is strictly prohibited. इसका मतलब ये है इसका reason ये है कि वहाँ से यहाँ change हो सकता है. The quantities can be changed. वहाँ पर आप करेंगे तो there is a less possibility of manipulation. अगर आप वहाँ दूसरे बुक पे करके लाएंगे इससे दो एडवांटेजेस हैं. एक तो नीटली लिख सकता है. दूसरा एक डिसएडवांटेज ये है कि मैनिपुलेशन भी हो सकता है. ऑफकोर्स इट इज नॉट दी रिस्पॉन्सिबिलिटी. हम उसको ऐसे जनरली देखेंगे कि हम उसको उसके बारे में कमेंट नहीं करेंगे. अनलेस यू गेट सम रिकॉर्ड आपके पास वो देख के लिख रहा है कि भाई कॉपी कर रहा है तो देन वी कैन फाइट आउट. अदरवाइज वी डोंट हैव एनी वी शुड नॉट हैव एनी ऑब्जेक्शन. इट इज हिज रिस्पांसिबिलिटी. ए सेंसिबल रिकॉर्ड इसमें लिखा हुआ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ए सेंसिबल रिकॉर्ड इज द ऑब्जेक्ट टू बी एम एज इट मे हैव टू बी प्रोड्यूस्ड एज एन एविडेंस इन ए कोर्ट ऑफ लॉ. अब सपोज डिस्प्यूट है बिटवीन ए कॉन्ट्रैक्टर एंड द एक्सीडेंट एंड मेजरमेंट. अगर आप साइट पर मेजर करते हैं वहां का वहां अगर दस्तखत लेते हैं उसकी सबसे लेते हैं तो ठीक रहेगा. लेकिन ऐसा नहीं करते हैं वहाँ से एंट्री होने के बाद यहाँ कम ज़्यादा करते हैं तो वो साइन कर देगा. उसके बाद में डिस्प्यूट करेगा सर ये साइट पे तो इतना था आपने इतना रिकॉर्ड कर दिया. सो दिस काइंड ऑफ डिस्क्रिपेंसीज विल कम. सो दैट इज वाई इट इज रिटन इन द वर्ड बुक दैट द एंट्री शुड बी डायरेक्टली मेड सच एंड इट शुड बी ये एंट्री शुड जो विटनेस होना चाहिए उसका. तो क्योंकि हमें इसको कोर्ट ऑफ लॉ में भी प्रेजेंट करना होता है इसमें आर्बिट्रेशन के सामने भी प्रेजेंट करना होता है. इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो एक नीटली अजीब प्रिंट करके लेके गए उसके पास. जनरली रिकॉर्ड ऐसा नहीं होता है. थोड़ा करेक्शन होते हैं यहाँ वहाँ उसके करेक्शन होते हैं तो इसलिए उनको साइट पे मेजरमेंट रिकॉर्ड करना होता है. दी एंट्रीज इन द मेजरमेंट as far as possible should be made in ink or indelible. ये पेंसिल से नहीं होता है. पेंसिल से अगर करें तो भी उसको फिर इंक से करना चाहिए. So the idea is to see that
it rendered difficult to tamper with or to make unauthorized addition or alterations in this one's paper entry karne ke baad usko unauthorized alteration nahi hona chahiye, isliye hum usko pen mein main entry karna chahiye, indelibly main entry karna chahiye. जो भी आपके जो चेक्स हैं ये इस एप्लीकेबल पर ऑफिशियल्स एज वेल एज दी डिविजनल अकाउंटेंट पोस्टेड इन दी ऑफिस. तो अभी है एंट्री शुड बी रिकॉर्डेड कंटिन्यूअसली, नो ब्लैंक पेजेस शुड बी लेफ्ट नॉर शुड एनी पेज बी थ्रोन आउट द कैंसिलेशन बी कैंसिल्ड. जो भी उसमें काटना और उसको कट करना पार्ट ये नहीं करना चाहिए इसको पेजेस, अगर कुछ गलती हुई तो उसको कैंसिल करिए और डिस्कनेक्ट. सिंपल व्हेन एनी मेजरमेंट्स आर कैंसिल्ड द कैंसिलेशन शुड बी सपोर्टेड बाय द डिटेल इनिशियल्स ऑफ द ऑफिसर रिकॉर्डिंग द कैंसिलेशन और बाय अ रेफरेंस टू हिज ऑर्डर्स इशूड बाय ऑफिसर हु मेड द मेजरमेंट. इन आइदर केस द रीजन फॉर कैंसिलेशन शुड बी रिकॉर्डेड. जो भी कैंसिलेशन क्यों कर रहे हैं उसको रिकॉर्ड करना चाहिए कि प्लीज प्लीज कैंसिल कर दी. Each measurement book should be provided with an index. Index होना चाहिए इसमें आपका पहले तो serial number होगा ऊपर, उसके बाद index होगा ये bill bill CC bill यहाँ पर है, CC bill इस पेज पे है, CC 3 bill इस पेज पे है, आपको index भी होना चाहिए. From the measurement book, all quantities should be clearly traceable into the documents on which payments are made. आपका जो entries in the measurement ऐसी होना चाहिए कि वहाँ से हम सीधा उस पेमेंट बिल पे जाते हैं. यहाँ पर पूरा होने के बाद दिस क्वांटिटीज हैव बीन ड्राफ्टेड इनटू द बिल सो एंड सो एंड पेड सो एंड सो एंड द बिल इज अवेलेबल इन सो एंड सो. आपको उसमें लिखना चाहिए ये फाइल में इसका बिल अवेलेबल है. तो कौन क्रॉस एंट्रीज होनी चाहिए ताकि आपको कल रेफरेंस इसीलिए मिल जा सके. रेफरेंस टू द वाउचर इन विच द क्वांटिटीज आर एंटर्ड फॉर पेमेंट एज वेल एज द डेट ऑफ एंट्री शुड बी गिवन बाय एन एंडोर्समेंट अपॉन द ओरिजिनल एंट्रीज. No contract certificate or bill should be signed without thus crossing of the correct date. आपको measurements करनी है, so measurements quantity finally आने के बाद agreement rate apply करते हुए, what is the amount already paid, what is to be paid and what is the balance to be paid. So what is to be paid होने के बाद में एक abstract डालेंगे और उसको cross कर लेंगे. जब bill बन जाती है, all these measurements will be crossed and saying that paid by CC1, paid by CC2 आप उसमें करेंगे और एंडास डाल. मतलब क्या है, यू हैव मेड द मेजरमेंट्स इन द मेजरमेंट बुक, यू हैव चेस्ट चेक्ड इट, यू हैव प्रिपेयर द बिल एंड बिल हैज बीन पास. सो दिस मेजरमेंट्स डू नॉट गो टू स्टेट. ये पूरे जो मेजरमेंट्स इसमें किए गए हैं सबको पेमेंट हो चुका है, तो इसलिए उसको क्रॉस कर पेड बाई सी सी वन, पेड बाई सी सी टू, लाइक दैट. हमने देखा है कि सभी वर्क्स के मेजरमेंट, सभी सप्लाईज के मेजरमेंट होने चाहिए, लेकिन अर्थवर्क जो क्रॉस सेक्शन से लेवल्स में उसको जरूरत है उसको फील्ड बुक्स में लिख सकते हैं. मे बी रिकॉर्डेड बाई इंस्पेक्टर ऑफ वर्क्स इन फील्ड बुक, यू शुड बी इन आर इन बिफोर टेस्ट चेकिंग बाई एन स्टडी इंजीनियर. स्टडी इंजीनियर शुड एक्सेस 100% चेक वो करेगा. इसमें जो अर्थवर्क है उसको 100% करना पड़ेगा. सर वीडियो पास है सर.
सर अवर चेसें सर సార్ ప్లీజ్ కంటిన్యూ గుడ్ మార్నింగ్ వెల్కమ్ బ్యాక్ దేర్ వాస్ సమ్ స్మాల్ టెక్నికల్ ఇష్యూ సో వి హావ్ సార్టెడ్ అవుట్ So we were discussing the recording of measurements. इस तरह कौन कौन से वर्क के लिए उसको मेजर करना है तो हमने देखा है कि सभी वर्क के मेजरमेंट्स करना जरूरी है लेकिन थोड़े एग्जम्पशन हैं तो उसमें फर्स्ट एग्जम्पशन ये है कि जो आपका जो अर्थवर्क होता है जो आपका जो ट्रैक के मैट बिट में जो अर्थवर्क होता है उसको क्रॉस सेक्शंस जो भी अर्थवर्क होता है उसको फील्ड बुक में मेजर करेंगे मेजरमेंट बुक में नहीं करेंगे फील्ड बुक में करेंगे और वो फील्ड बुक जो एसएससी होता है और जो एएन होता है वो डायरेक्टली वहाँ पर एंट्री करते हैं और उसका अटेस्टेशन भी लेते हैं जो विटनेस भी कॉन्टेक्टर्स लेते हैं सो उसमें जो भी फील्ड बुक में जो भी करेक्शन होते हैं उसको अटेस्टेशन भी किया जाता है और जो ब्रिज वर्क ब्रिज गार्डर्स हैं स्टील फैब्रिकेटर स्ट्रक्चर्स हैं ये तो आपको यू हैव टू डू एज पर यूर अपलोड प्लान्स एंड ड्राइंग्स सो उसको भी हम वहाँ पर डायरेक्टली जाके मेजर करने की जरूरत नहीं है सो दिस कैन बी डायरेक्टली टेकन फ्रॉम दी स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स जो भी होते हैं जो एज पर दी प्लान्स एंड ड्राइंग कंप्लीशन ड्राइंग्स होते हैं उसके हिसाब से हम इसमें एंट्री करते हैं उसके बाद में थोड़े स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स होते हैं जैसे कि आईडब्ल्यूएस के पास बहुत सारे रिपेयर वर्क होते हैं वाटर्स की वाइट वॉशिंग की तो इसमें भी आपको फील्ड पे जाकर मेजर करने की जरूरत नहीं है बट मेजरमेंट्स में रिकॉर्ड करेंगे बेस्ड ऑन अभी एक एक टाइप फोर पार्ट में उसका मेजरमेंट ऑलरेडी अवेलेबल स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स है अगर वो वाइट वॉश हो रहा है तो उतना पूरा आप उसमें रिकॉर्ड हो जाए तो इसीलिए अगर जो भी आप क्वार्टर्स में है जो भी अवेलेबल स्टेइंग इन द क्वार्टर्स यू प्लीज एंश्योर व्हेनेवर दिस कॉन्ट्रैक्टर्स गेट टू दिस वर्क सो दे हैव टू डू इट कम्प्लीटली अगर पेंट करना है तो पूरा विंडोज कंप्लीट पेंट करना है उसको साफ सफाई करना है उसमें ग्रिल्स को पेंट करना है विंडोज को पेंट करना है और आपके जो घर के पूरे जो कंफर्ट वॉल सभी क्योंकि दी पेमेंट्स विल बी मेड एज पर दी स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स जो अवेलेबल है एक क्वार्टर के जो स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स हैं वो अवेलेबल है इसलिए वी मस्ट एंश्योर दैट दी एजेंसी डस दिस वर्क कंप्लीटली पर यूनिट completely for the part ye aapko dhyan rakhna hai if you are staying in a part agar aap man lo kisi executive office pe jate hain kisi kaam liye dekh lijiye kahin kaam ho raha hai to usko bhi aap physically inspect kar sakte hain aisa nahi ki aap office mein jaake baith ke khali keval records check nahi karte hain aap ek kaam karo AWP ka kaam jo bhi ho raha hai jo zone contract maintenance kaam ho raha hai ek baar jaake visit kijiye उसको बोलेंगे भाई आप लेके चलो तो वो लेके जाएगा जहाँ पर फुल फ्लेज्ड काम हुआ है आपको ऐसी जगह जाइए जहाँ पर सरप्राइज सेलेक्ट हम यहाँ जाएंगे आप देख लीजिए और उसका जो पेमेंट किस तरह हुआ है वहाँ पर मान लो 75% काम हुआ है लेकिन यहाँ पर आपको फुल 100% इमेजिनेशन आपको केवल आपके रिकॉर्ड्स केवल आपके फाइल्स केवल आपके बुक्स तक ही नहीं सीरियस होना चाहिए आप थोड़ा स्ट्रेच करिए थोड़ा फिजिकल इंस्पेक्शन भी करिए यू आर ऑथराइज्ड टू डू दैट नोबडी कैन स्टॉप यू यू आर ऑथराइज्ड टू डू दैट आप क्रॉस चेक करने के लिए हम उसको बोलिए सर हम क्रॉस चेक करने के लिए हम साइट इंस्पेक्ट करते हैं क्वार्टर्स जाके देखिए तो दिस काइंड ऑफ थिंग्स हो अगर आप एक बार करेंगे तो लोग ध्यान में रहेगा कि वो लोग नेक्स्ट टाइम दे भी वेरी अलर्ट अब जो लमसम कॉन्ट्रैक्ट है मेजरमेंट्स
लमसम कॉन्ट्रैक्ट आप जाके जरूरत नहीं है, अगर वहाँ सर्टिफाई करते हैं कि भाई पूरा कंप्लीट हो चुका है, वर्क हैज बीन कंप्लीट इन ऑल रिस्पेक्ट, सो स्टैंड अवे मेजरमेंट बुक में आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं ताकि आप वहाँ जाके करने की जरूरत नहीं। और जो कोटेशन बेसिस पे जो काम कोटेशन बेसिस पे होता है तो उसका उसका काम हम डायरेक्टली हम मेजरमेंट बुक में कर सकते हैं। लिखा हुआ है डिटेल मेजरमेंट्स नॉट रिक्वायर्ड, डिटेल मेजरमेंट्स नॉट रिक्वायर्ड इन केस ऑफ ए वर्क डन अंडर लमसम कॉन्ट्रैक्ट, पेमेंट इन सच केसेस में मेड ऑन द सर्टिफिकेट ऑफ द इंजीनियर टू द इफेक्ट दैट द वर्क हैज बीन कंप्लीटेड अकॉर्डिंग टू द ड्राइंग्स एंड स्पेसिफिकेशंस। मतलब बहुत सारे मतलब ये आपका जो हाइलिंग ऑफ वेकेंसीज है इसको भी हम मेजरमेंट बुक्स में एंट्री करते हैं और उसको जरूरत नहीं। अप्रॉक्सिमेट मेजरमेंट्स की जरूरत पड़ती है, सो दिस कैन बी अलाउड, अप्रॉक्सिमेट मेजरमेंट्स कैन बी अलाउड बाय द इटन ऑथराइजेशन बाय द ऑफिसर कंसर्न नॉट बिलो द रैंक ऑफ द एजेंट, सो द ऑफिसर ग्रांटिंग सच सर्टिफिकेट इज पर्सनली रिस्पांसिबल फॉर ओवर पेमेंट्स व्हिच मे अकर ऑन द वर्क कंसीक्वेंस, फाइनल पेमेंट शुड हैवर बी डन ऑन द मेजरमेंट्स। मान लो एक काम चल रहा है, एक अनपुट बिल आया है तो उसको अप्रॉक्सिमेट मेजरमेंट करके उसको पेमेंट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड सम एजेंट गिव्स अ सर्टिफिकेट, एजेंट गिव्स एन ऑथराइजेशन, बट फाइनल पेमेंट हैज टू बी डन बेस्ड ऑन द डिटेल। जो मेजरमेंट ऑफ ब्लास्ट है वो स्टैक बेसिस पे होता है और उसपे जो मेजरमेंट एंड अपलोडिंग विद ब्लास्ट ट्रेंड्स एंड ऑल विल बी डन बेस्ड ऑन द स्टैक मेजरमेंट बेसिस। तो रिकॉर्डिंग टेस्ट चेक ऑफ द मेजरमेंट, टेस्ट चेक करता है तो मेजरमेंट ऑफ बलास्ट पिचिंग स्टोन अर्थवर्क हिडन आइटम्स 100% एसएससी करना है। मेजरमेंट करने के बाद उसको टेस्ट चेक करना है और एएमबीट्स को 100% टेस्ट चेक करना है। इनिशियल एंड फाइनल लेवल्स अलॉन्ग द सेंट्रल लाइन फॉर अर्थवर्क इन एम्बैकमेंट एंड कटिंग ये भी 100% है। इंटरमीडिएट लेवल्स अलॉन्ग सेंट्रल लाइन फॉर अर्थवर्क इन एम्बैकमेंट एंड कटिंग ये भी 100% करना है, लेकिन डिपेंडिंग ऑन वन वैल्यू टू अदर वैल्यू, एक वैल्यू में हो सकता है ये इसको 50% करें, एक वैल्यू में हो सकता है इसको ना करें, तो इट डिपेंड्स ऑन द इंस्ट्रक्शंस अवेलेबल दैट पर्टिकुलर जोन। सो सभी बाकी के सभी मेजरमेंट्स हैं वो 100% एसएससी जेई करेगा, उसका टेस्ट चेक होना चाहिए 20% ही नहीं 50 भी कर सकते हैं 100% डिपेंडिंग ऑन द इंस्ट्रक्शन लोकल इंस्ट्रक्शन। सम पॉइंट्स टू बी रिमेंबर्ड व्हाइल चेकिंग डीएमडी, whether serial numbers are correct or not, whether the entries, हमने एक बार serial number देखना है क्योंकि कहीं टैपर कहीं फट नहीं है, क्योंकि मिशन नंबर है तो कहीं अगर कोई पेज मिसिंग है, पेज पेस्ट की गई है तो हमें पता चलेगा। And if any variations in quantity is recorded, they have the proper sign. Variation argument quantity ठीक है, अगर variation है beyond 25%, beyond 50%, इसका component data देखें signs are available. उसको देखना है। मेटल रिसीट सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड फॉर सप्लाई, उसका नंबर होना चाहिए, उसका रेफरेंस होना चाहिए और आर्गुमेंट नंबर, बिल नंबर, कॉन्ट्रैक्टर नेम एक्सेट्रा क्लियरली रिकॉर्डेड बाय इन द मेजरमेंट बुक एंड एसएससी सर्टिफिकेशन होना चाहिए, एसएससी ड्राइंग सर्टिफिकेशन होना चाहिए, कॉन्ट्रैक्टर्स एक्सेप्टेंस होना चाहिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम जो मेजरमेंट करते हैं उसके बाद कॉन्ट्रैक्टर्स एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेड होना चाहिए, विदाउट दिस इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू पास अ बिल, तो इसलिए हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट पर आप आइए, आप मेजरमेंट देख लीजिए, आप उसको एक्सेप्ट करिए।
you accept them, you make them. As far as possible, there should be no restriction, no corrections in the MP, and if any, should have properly been adjusted. MP recording for the supply, first check the inspections, supply items and purchase orders line. To supply items and quantities, inspection certificate, inspection wala karega, rights wala karega, RDSO wala koi karega, karke usko bolega, if we 100 kaya, lekin hum usko 90 de rahe. So we should be cross-checked with the inspection certificates, delivery challenges and DMPR form. Jo DMPR mein jo entry hua hai, us particular se hum usko cross-check. For any reason, inspection carried out by these consignee, where these same should have been certified. मान लो सर राइट्स वाला कर नहीं पा रहा है, यानी इंस्पेक्शन कर नहीं पा रहा है, तो कोई एसएजी ऑफिसर के नाते रख, भाई आप इसको इंस्पेक्ट करिए, लेकिन ऑथराइज मत है, वन सीनियर है, और एनी ऑफिसर ही के नाते रख, सो इट इज ऑथराइज बाय वन एसएजी ऑफिसर, द डीआरएम, एडीआरएम, पीआरएम, आरएमएस डिपार्टमेंट के लिए छोटी, ही कैन गिव अ सर्टन इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट राइट्स तक वेट करने की जरूरत है. सो लेकिन उसका अर्जेंसी, उसका जस्टिफिकेशन एंड उसका ऑथराइजेशन भी चेक. अगर मान लो इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट नहीं दे रहा है राइट, उसके कोई दूसरे दे रहे हैं, तो उसका ऑथराइजेशन स्पेसिफिकली होना चाहिए. सब मेजरमेंट हो गए, उसके बाद में सूटेबल ऑफसेट बनाए लास्ट में, भाई ये क्वान्टिटी का इतना क्वान्टिटी, इतना पेमेंट हुआ है, इतना अभी पेमेंट होगा और बैलेंस होगा, उस तरह आप आइटम वाइज ऑब्स्ट्रैक्ट बनाएंगे, फाइनली बोलेंगे कि भाई इतना पेमेंट टोटल एग्रीमेंट वैल्यू इतना है, ये सैंक्शन इतना है, टोटल रिवाइज वैल्यू ऑफ द एग्रीमेंट ये है, और डिपेंड ये है, पेमेंट ये है, सभी चीज़ें आप पोस्ट करेंगे, उसमें एलोकेशन ले लेंगे, उसमें चाहे तो नियम पर भी लिखेंगे, फंड्स की सप्ले करेंगे और उसमें क्लोज करेंगे, ऑब्स्ट्रैक्ट क्लोज करेंगे. उसके बाद में बिल पे ट्रांसफर होगा, उसके बाद इसको क्रॉस चेक करेंगे, क्रॉस करेंगे और साइन करेंगे. सो एज ऑल पेमेंट्स ऑफ बल्क सप्लाइज आर बेस्ड ऑन द क्वांटिटीज रिकॉर्डिंग मेजरमेंट, इज इनकम्बेंट ऑन पर्सन टेकिंग द मेजरमेंट्स टू रिकॉर्ड द क्वांटिटीज क्लियरली एंड एक्यूरेटली. द मेजरमेंट्स आर टेकन इन कनेक्शन विद द रनिंग कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट व्हिच फॉर व्हिच वर्क हैज बीन प्रीवियसली मेजर्ड, रेफरेंस हैज टू बी गिवन. पहले मेजरमेंट हुआ है, दूसरी बुक में हुआ है, ऊपर कहीं पेजेस में हुआ है, तो उसको रेफरेंस देना चाहिए. जनरली क्या होता है, एक वर्क का एक जगह निकाल करते हैं, टैंक ताकि दिस काइंड ऑफ डिस्क्रिपेंसीज नॉट देयर. मंथ्स कमेंट्स, फर्स्ट बिल होगा, सेकंड बिल होगा, थर्ड बिल होगा, फोर्थ बिल होगा, क्लोज द मेजरमेंट्स टेकन एट द फर्स्ट सेट ऑफ मेजरमेंट फॉर द रनिंग ऑन आवर फर्स्ट एंड फाइनल मेजरमेंट. दिस फैक्ट शुड बी सूटेबली नोटेड अगेन द एंट्रीज इन द मेजरमेंट. तो ये रहा मेजरमेंट बुक्स का. उसके बाद में हम देखते हैं चेक ऑफ अग्रीमेंट्स. हमने पहले देखा है एसआर से एलआर पार्ट देखे, एलिमेंट बुक देखे, सो टाइम इज द एसेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. मान लो एनी वर्क इज नॉट कंप्लीटेड इन द डेट, नॉट बिकॉज ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड्स, नोटिस एज टू द कॉन्ट्रैक्टर शुड बी सेंट एंड एक्शन टेकन बाय एक्सपीडिशन डिलीवरी. हम देखेंगे एग्रीमेंट कंप्लीटेड हो गया, एग्रीमेंट हो गया, उसका डेट ऑफ कंप्लीशन ये है. उसके बाद में वर्क शुड बी प्रोपोर्शनली कमेंस. अगर मान लो 3 महीने का करेंसी है एंड हमने आज गए हैं, खाली हार्ड ही 1 वीक बाकी, हमने देखा है फाइल मंगवाया है, तो उसमें कोई करेस्पॉन्डेंस है ही नहीं, उसमें कोई इंटीमेशन टू कॉन्ट्रैक्टर है ही नहीं, उसमें हम उस दिन हम उसको नोटिस भी नहीं दे सकते. फैक्ट 7 डेज नोटिस तो दे सकते हैं, लेकिन फैक्ट तो 1 मंथ नोटिस देना चाहिए, 7 डेज नोटिस फॉलो पे पार्टी का नोटिस देन टर्मिनेशन. तो आप सीधा सीधा बोलेंगे भाई आप ये काम आज आज के एक हफ्ते के बाद कंप्लीट होना चाहिए, मैंने आपने कुछ नोटिस ही नहीं किया. सो इज द कमेंट ऑन द एग्जीक्यूटिव टू मॉनिटर दिस फाइल्स, टू मॉनिटर द एग्रीमेंट फाइल्स, टू हैव द प्रोग्रेस ऑफ द वर्क प्रॉपरली इन टाइम एज पर द एग्रीमेंट एंटर इन टू एज पर द करेंसी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. करेंसी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से आपको वर्क एक्सक्यूट करना है, उसको नोटिसेस भी देना है, उसको अगर मान लो वो काम नहीं करा है उसको फिर नोटिस देंगे, एडी उसको बोलेंगे भाई आपको एडी किया जाएगा, वो आएगा सर फिर थोड़ा एक्सटेंशन करो, एक 1 मंथ टाइम चाहिए. तो अगर मान लो आप एग्जीक्यूटिव नॉट एबल टू गिव देम द प्लान्स एंड ड्राइंग्स, देन
it is administrative rounds, so we can give without ending. But we have given the plans and drawings in time, we have handed on the site in time, and is not able to start the work, then we should not give on the administrative ground. We should give during imposing some penalty, some already, because it has larger implications. Okay. Price variation clause, if applicable, is primarily based on the time period. The agreement schedule is stretched unduly, it will have an effect on the railway revenue, since PVC is linked to various indices over a period of time. Aapka jo agreement hai, 31 12 2021 31 7 2021 जुलाई अगस्त तक उसका जुलाई 18 तक उसका अग्रीमेंट आप ऐसे उसको एक्सटेंशन देते जाएंगे दिसंबर तक तो ये जुलाई से दिसंबर तक का जो भी प्राइस वेरिएशन होगा इंडिसेस बढ़ेंगे तो उसका भी पेमेंट उसको देना पड़ेगा. तो इसलिए हम केयरफुली इसको देना है, अगर एडमिनिस्ट्रेटिव डिले है तो दे सकते हैं विदाउट एंटी, अगर नहीं है तो आप एंटी दीजिए, टोकन एंटी ही क्यों ना हो आप एंटी से दे दीजिए ताकि उसका जो क्लेम पीरियड है वो खत्म हो जाएगा एज ऑन डेट ऑफ द एग्रीमेंट, उसको कैरी नहीं करेगा. Hence, the extensions and documents should be verified in reference to the specific position, not if possible. Factual position shall also be verified. I have been telling you. So, factual position will be given. So, it will be written the plans and drawings not been handed over. Why not handed over? Aap agent se baat kariye. Why plans and drawings? Plans and drawings have to be prepared before the tender is invited, as per the rule. Aapne nahi kiya hai. Kam se kam. आप अग्रीमेंट साइन करने से पहले तो आपने फाइनेंस किया होगा, वो भी नहीं किया. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स वी कैन फाइंड आउट, वी कैन राइट इन ऑन यू नो इंस्पेक्शन नोट दैट द टेंडर हैज बीन फाइनलाइज्ड विदाउट फाइनलाइजिंग द प्लान्स एंड ड्राइंग्स, हेंस इट हैज टू बी एक्सटेंडेड विदाउट लायबिलिटी. दिस विल हैव द इंपैक्ट ऑन द पीवीसी माइंड. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स वी शुड मस्ट कॉर्पोरेट ओनर ड्यूरिंग सच रिपोर्ट्स. एनी नोटिसेस टू द कॉन्ट्रैक्टर्स ऑन स्लो प्रोग्रेस एटसेट्रा करेस्पोंडेंट शुड आल्सो बी लुक्ड. Sometimes though executive serves notice to the agency, but subsequently extend the currency without it. वो notice तो देगा, लेकिन वो आगे वो सारी ये वो कुछ justification देगा तो वो मानेंगे वो ठीक है. You are giving a notice and you are extending, which यदि बाद में वो ठीक माफ कर देंगे उसको. So these reasons have to be justified. So it has to be seen very carefully. Subsequently extend the currency without it. Under 17A administrative laws, implication due to this. और भी विजिट टू बी रियली एक्सपेंड दी एक्सपेंड बट आई सर अगर आप ऐसा करेंगे तो दिस रेलवे हैज टू मोर एक्सपेंड. सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. अगर आप एनडी से अगर यहां पर लिखा है फॉर एग्जांपल एक्सटेंशन टू द कंट्री इवन विल डैमेज द इंडिसेस विल एंड आफ्टर द लास्ट एक्सटेंशन. जो लास्ट एक्सटेंशन है ना वहां तक खत्म हो जाएगा पीसी का. अब अगर ऐसे बढ़ा दे जाएंगे विदाउट एनडी तो पूरा पीरियड कवर हो जाएगा. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स वी मस्ट आल्सो एजुकेट द एक्सक्यूटिव. ठीक है, उसके बाद में कॉन्ट्रैक्ट इज दिस जनरली इज सीन एवरीवेयर. ये अपना डीए भी देखता है, उसके बाद एसओ भी देखते हैं. आप ये दो चीज चेक करिए. इट शुड बी सीन दैट देयर आर नो डिलेस इन मेकिंग मेजरमेंट्स और प्रिपेयरिंग दिस आफ्टर द मेजरमेंट्स आर बीइंग टेकन. पहले पहली बात तो क्या है, वर्क हो गया तो मेजरमेंट इमीडिएट लेना चाहिए, विद इन द करेंसी लेना चाहिए. और उसे लेकर मेजरमेंट्स ले लिए और इमीडिएटली आपको 7 डेज में आपको बिल्स भी बनाना चाहिए. देयर शुड नॉट बी एनी अनड्यू डिले. इससे क्या होता है, वाई शुड बी एंश्योर डेट, बिकॉज दिस गिव्स ए लीड टू द एजेंसी फॉर गोइंग टू आर्बिट्रेशन. वो बोलेगा सर मेजरमेंट्स आप ले लिए हैं, एज पर यूर डॉक्टर साथ ही में आप मेरा पेमेंट करना चाहिए, लेकिन आप पेमेंट नहीं किए तो उसकी वजह से मेरा इंटरेस्ट लॉस हुआ, ये लॉस हुआ, वो 1 करोड़ का 50 लाख इंटरेस्ट आ जाएगा. सो देर हैज टू बी नो डिलेज इन मेकिंग मेजरमेंट्स एंड नो डिलेज इन मेकिंग. The rates are higher than those provided in the agreement should have the sanction of corporate authority. Variation process होना चाहिए और sanction होना चाहिए जब ही आप इसको include कर सकते. The running account and final bills are checked with reference to postings and the contract ledgers. इसमें posting को भी मैंने cross check करना. The recoveries have been correctly made according to the rules on account of materials issued against items for which labor and material rates are paid. लेबर रेट पेड है और जो मटेरियल्स पेड है इट हैज टू बी एज पर द टर्म्स एंड कंडीशंस इट हैज टू बी एज पर द रेट्स प्रोवाइडेड द एग्रीमेंट पर्सनल.
ये कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक है दिस एडिशनल एक्चुअली एज पर द पैरा 1316 मेजरमेंट बुक्स हैव टू बी मेंटेन 1316 ऑफ इंजीनियरिंग कोड अभी 1316 ए इंजीनियरिंग कोड में एक एडिशनल पैरा ऐड हो गया है वो क्या कह रहे हैं कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट को जो कॉन्सेप्ट है वो इंट्रोड्यूस कर दिया गया है मतलब आप कॉन्ट्रैक्टर्स को मेजरमेंट बुक देंगे इट शुड बी मोर देन 20 क्रोस पहले तो पहले इंस्ट्रक्शंस आए थे कि सीईओ शुड सेलेक्ट फ्यू मेजर वर्क्स वेयर दिस कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक्स कैन बी हैंडल्ड क्यों दिया गया है कॉन्ट्रैक्टर्स मेजरमेंट बुक व्हाई नॉट मेजरमेंट बुक तो ऑलरेडी चल रहा था क्यों आ गया कॉन्ट्रैक्ट बुक्स बिकॉज एक बार मेरा कॉन्ट्रैक्ट 50 करोड़ का मैं काम कर दिया हूं ऑलरेडी 50% काम कर दिया और मैं इसको कह रहा हूँ कि भाई आप आइए मैं मेजरमेंट लीजिए क्योंकि पेमेंट करना फर्दर काम करना है तो हमारा जो ई है जो एस एस सी है उसको टाइम नहीं मिलेगा वो नहीं जाएगा वो जाएगा तो 15 दिन के बाद जाएगा सो 15 दिन तक माय पेमेंट सेट अप सो आई हैव द राइट टू गो फॉर आर्बिट्रेशन आई हैव द राइट टू क्लेम द कंपनसेशन सो इन ऑर्डर टू अवॉइड अभी मान लो अगर आप पेमेंट आप काम करते हैं आप इमीडिएटली 7 दिन में पेमेंट मिल जाता है तो आपने जो रेट है अकॉर्डिंगली थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड इसको मान लो आपको आज पेमेंट आज आपका काम करेंगे आप 2 महीने के बाद नहीं मिलेगी आपको तो फिर आपके रेट से उसके हिसाब से मान लो मैं 100 रुपये का बुक करने का इनपुट 120 रुपीस मतलब यू डोंट गेट एनी कॉम्प्लिकेटेड रेट्स सो विद अ व्यू टू गेट कॉम्प्लिकेटेड रेट्स टू प्रोवाइड कन्वीनियंस टू द कॉन्ट्रैक्टर्स confidence to the contractors, comfort to the contractors, the concept of measurement, contractors measurement book has been used. In this case, the contractors will be supplied with a book of 100 pages, After completion of the work, he'll have to inform the agent. Bhai, aap aaiye, aap witness kariye. Abhi, this is another way around. Jab hum measurement leke the, wo witness karta. Abhi, wo measurement lenge, hum witness kare. So, ab wo bolega, sir, aap aaiye, hum measurement lenge, aap witness kare. To, isko agar time raha, to jayega nahi, to wohi sab. To, man lo gaya, to koi baat nahi, agar nahi bhi gaya, to, on the specified date, the agency can take measurements. पहले तो उसको इंटीमेशन करना चाहिए रिटर्न इंटीमेशन उसके बाद में अगर नहीं आता है तो उसको उसको मेजरमेंट ले सकते हैं और एक बिल बना के मेजरमेंट लेगा वो मेजरमेंट उसमें रिकॉर्ड करेगा और वो फाड़ देगा 2-3 पेजेस फट के बिल को लगा के अपना बिल सबमिट कर देगा एक्सिक्यूटिव ऑफिस में तो एक्सिक्यूटिव हैज टू सर्टिफाई नो और यहाँ से मेजरमेंट देखा नहीं है तो उसको सर्टिफाई करने का भाई इतना इतना तो काम किया होगा certified that the work has been completed. So, 75% of that measurements amount we can process. मान लो 2 करोड़ का बिल है तो 1.5 करोड़ का बिल executive department को process करना ही पड़ेगा per payment और accounts को भी pass करना ही पड़ेगा per payment. इस तरह वो 3 bills उसको 75% 75% 75% देते हैं. अगर ये लोग time पे नहीं जाते हैं, witness नहीं करते. अगर जाते हैं तो कोई बात नहीं, अगर नहीं जाते तो 3 payment कर सकते हैं उसको on account without witness. By the fourth bill में अगर final bill है, एक कमरन आधा मोट bill है, fourth bill में it has to be verified, so it has to be seen, it has to be witnessed by the executive. So up to 4 मतलब आपको 4 bill का तो आपको guarantee है कि कम से कम 75% rate पर आपको मिल जाएगा. तो इसलिए आप मैं competitive rate report दिया इसके अपने contract. So this is a facility given to the contract. अभी ये ट्रायल बेसिस पे चल रहा है ये आ जाएगा दिस विल कम सो दीज आर दो तीन स्लाइड है ये इसमें आपको इसके कंटेंट्स ये है कौन नोटिस चेक करना चाहिए कौन सर्टिफाई करना चाहिए ये स्लाइड्स है एवरी फोर्थ बिल हैज टू बी विटनेस नो पेमेंट शैल बी प्रोसेस ऑन लॉन्ग सम मेजरमेंट्स टेकन सीएम बी एक्सेप्ट फॉर द एयरपोर्ट फॉर ऑल द एयरपोर्ट एवरी फोर्थ बिल शैल हैव टू बी एक्चुअल नेवर सेंड
use of pay order books. Pay order books, the money value books, as you know, has been given to all executives, including the accounts. Accounts ke baas bhi ek pay order book hota hai. Money value books. Pay order books हम कब इस्तेमाल करते थे? कब किसी का अगर amount draw करना है for the departmental expenditure, हमने एक pay order advance में एक pay order बनाते थे, भेजते थे. Make some somebody's sanction. And then once the sanction होता था, उसमें से 4 lakh payment कर. So our SO, our lowest is go there. Witness a payment cash office se cash mil jata. But due to some problems recently, this pay order book has books have been dispensed. मतलब pay order books dispensed नहीं हुई है. The drawer of cash through pay order books has been dispensed. अभी जो भी payment होगा check भी नहीं होगा. If you directly you will have to open an account. Every executive has to open an account. Whether it is SSC, whether it is SSO, whether it is AEM, उसके नाम पे एक अकाउंट ओपन होगा और पेमेंट उस अकाउंट में क्रेडिट होगा. किसी प्राइवेट पार्टी के अकाउंट में पेमेंट नहीं जाएगा डायरेक्टली. पहले ज़्यादा था, लेकिन अभी किसी प्राइवेट पार्टी के अकाउंट में डायरेक्टली थ्रू पे ऑर्डर्स पेमेंट नहीं जाएगा. पे ऑर्डर का मतलब वो पेमेंट जाएगा ओनली डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स के साथ. So pay order books are bound in books and will be permission number. These books will be issued on request only to those officers who have been authorized by the manager or the competent authority. So, pay order is to be used only in case of such miscellaneous payments as refund of NS money, payment of court attachments. Court attachment aa gaya, usko payment karna hai, kaise karenge? Pay order banaye, pay order banayenge aur uska copy lagayenge court attachment ka, sanction lekar uska bhi copy lagayenge. अभी आजकल तो ये अभी थ्रू आई पास रिफंड हो रहा है, सॉरी IRDP से रिफंड हो रहा है, लेकिन पहले जमाने में हमारे पास EMDs होते थे. अभी आजकल जो भी हम सस्पेंस बैलेंस EMDs इसको भी आई पास में अपलोड कर दिया गया, इसको भी आई पास में अपलोड कर दिया गया है. अगर अपलोड हो गया है तो वहाँ से ही पे ऑर्डर बनेगा थ्रू आई पास कॉन्ट्रैक्ट मैनवर्स कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट सिस्टम में वो प्रोसेस होगा आई पास से पास होगा. अगर नहीं है तो फिर इसको मैनुअली थोड़े दिन पे ऑर्डर यूज करेंगे. सीरीज ऑफ एसटी सीरीज ऑफ एनएस मनी डिपॉजिट एनी डिपॉजिट्स इंप्रेस पेमेंट्स एंड एडवांस पेमेंट्स टू बी नॉन फॉर डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट यूजर्स बट इट इज ओनली थ्रू चेक थ्रू ऑनलाइन पेमेंट. पे ऑर्डर्स मे बी यूज्ड फॉर सच एक्सपेंडिचर विद द अप्रूवल ऑफ कंपनी थ्रू अकाउंट पेइंग चेक्स. चेक्स भी नहीं है डायरेक्ट कैश पेमेंट शुड बी अवॉइडेड टोटली अवॉइडेड एक्सेप्ट इन इमरजेंसी केसेस दैट टू बी अप्रूव्ड ऑफ पेमेंट. हम देखते हैं कि जीएम अवार्ड फंक्शन है उसमें भी हम अवॉइड कर रहे हैं एनी एनी हॉनोरियम एनी कैश अवार्ड एनी पेमेंट्स टू बी मेड टू द डिपार्टमेंट नाउ इट इज बीइंग पेड थ्रू देयर सैलरी नो स्पेशल पेमेंट्स. कई कई कुछ मिनिस्टर का कुछ इंस्पेक्शन है जीएम इंस्पेक्शन है स्पेशल इंप्रेस चाहिए कैश चाहिए जब ये चुड़ी ऑथराइज करेंगे. उसके बाद एक वर्क्स रजिस्टर है. दिस इज नॉट पार्ट ऑफ द इनिशियल रिकॉर्ड. आई थॉट द टाइम परमिट्स आई विल डिस्कस दिस वर्क्स रजिस्टर्स वी विल हैव सम अदर क्लास. तो कुछ डाउट्स हैं आपके पास? हमने सोचा कि एक घंटे में खत्म करेंगे. एक घंटे में अवेलेबल नहीं थी सर. वी शेयर द पीपीटी इन द ग्रुप चैट सर. ओके या यस प्लीज क्लिक चैट बॉक्स सर. हां क्लिक एनी वन आई डू दैट. कंपार्टमेंट से नहीं पहले स्टिल ऑफ बैटरी सर. हाँ बोलिए सर. IRWCMS आने के बाद क्रिमिनल अकाउंटेंट का रोल कुछ रह जाता है क्या सर? इसमें एक्सप्लेन फिर से बोलिए. IRWCMS चैप्टर वर्क का सर अब ऑनलाइन होने लगा है जी, जी, उसमें DA का कहीं कहीं रोल अब खत्म कर रहा है क्या सर? उस पर खत्म नहीं करते. अगर मान लो अगर एडिक्वेट चेक्स हैं जैसे कि अब आपके पास आई पास आया है थोड़ी एडिक्वेट चेक्स हैं तो अगर
खत्म करने के लिए उसको एडिक्वेट चेक्स लगाएंगे, तो चेक्स अगर सेटिस्फैक्टरी है तो फिर करेंगे, वो दैट डिपेंड्स ऑन दी BFA डिसाइड करेंगे भाई आपका रूल क्या है। अगर आप हमारा ओरिजिनल अकाउंटेंट है तो आप इमिडिएटली एक आपका कंसर्न एक नोट के रूप में भेज दीजिए CDFM को और BFA को, सर ये IRWCMS आ गया है इसमें फिर ये चीज़ें हम देखते थे लेकिन आज के दिन ये चीज़ें हमें नहीं देख पा रहे हैं, तो विवेकी पार्टिसिपेंट्स आपने एक नोट बना के पक्का भेज दीजिए ऑल द डिजिटल अकाउंटेंट्स वी हैव एनी प्रॉब्लम्स अर्लियर यू आर लुकिंग एट दिस एस्पेक्ट बट यू आर नॉट एबल टू डू इट एंड देयर इज नो प्रोविजन इन द IRWCMS। हेलो सर, टेक नोट एंड सेंड टू BFA कंसर्न BFA आर सेंड। हेलो सर, नमस्कार। नमस्ते जी। हेलो, हाँ बोलिए सर। मेरा नाम मोहन पाटिल। यस सर, मैं सर WCR से बोल रहा हूँ। सर बोलिए। सर ये जो सर मेजरमेंट बुक है उसमें कुछ चेंजिंग हुआ है क्या सर, पहले की तुलना में या अभी की तुलना में? सर चेंजेस कोई नहीं, मेजरमेंट बुक सेम है। जी जी, जो पोर्टल बुक में लिखा। हाँ सर, सर पोर्टल बुक में जो है एक नई चीज आ गई है, कॉन्ट्रैक्ट इज मेजरमेंट। अच्छा सर, दैट इज ओनली अबाउट मोर देन 20 करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स। अच्छा, 20 करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए वो एप्लीकेबल है मतलब? सर मेरे ख्याल से अभी IRWCMS में भी ये जो मेजरमेंट्स आप देते हैं मेजरमेंट बुक को उसका भी क्वांटिटीज का अपलोड करते हैं, उसका भी प्रोविजन है। नॉट वेरी श्योर अबाउट दैट बट उसका भी प्रोविजन है। IRWCMS में एवरीथिंग टेकिंग ऑफ मेजरमेंट ऑफ बिल्स। अच्छा सर, सभी चीजें इसमें अवेलेबल है सर। IRWCMS जो है सर अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है कि कब से हुआ था प्लीज? ये उनके तब से लास्ट ईयर जुलाई में कम्प्लीट, जुलाई में कमीशन होना था लेकिन ये पैंडेमिक की वजह से थोड़ी छूट दी गई है, तो जी जी आ जाएगा, ये आ जाएगा। तो इसके बारे में जानकारी मतलब सर इसमें ये जो IRWCMS है इसमें नेट में मतलब इसके बारे में जानना चाहता हूँ मैं, तो नेट में अवेलेबल सेशन पर IRWCMS आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट इसमें आपका जो हाउसकीपिंग एक्टिविटीज है उसमें आप बोलते हैं कि भाई मुझे 10 लेबर चाहिए काम करने के लिए, उसमें आपको 5 करोड़ की जरूरत नहीं है। एनी कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकली यू आर आस्किंग टू प्रोवाइड स्पेसिफिक नंबर ऑफ लेबर वो अप्लीकेबल हो जाता है। मतलब अभी सर्विसेज में अगर आप बोल रहे हैं कि मुझे 10 लेबर चाहिए, 10 मैन चाहिए पर थ्री, जब कभी आपका जो मिनिमम वेजेस, आपका जो कॉन्ट्रैक्ट मिनिमम वेजेस बेस होता है, जब कभी आप आपका कॉन्ट्रैक्ट यानी आपका जो मिनिमम वेजेस एनहेंस होते हैं, मतलब आप आज 800 रुपये है कल 900 रुपये हो जाएंगे, तो जो इंक्रीज मिनिमम वेज जो है हम उसको पेमेंट कॉम्पनसेट करेंगे। सो दिस इज कॉल्ड वे प्राइस वेरिएशन एज फार एज द लेबर कॉन्ट्रैक्ट दैट इज आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट। जब वर्क्स में आएंगे तो एक काम करने के लिए आपको लेबर चाहिए, मटेरियल चाहिए, स्टील चाहिए, सीमेंट चाहिए, तो मान लो एक करेंसी 3 साल की है, 2 साल की करेंसी, इस दौरान आपका स्टील रेट बढ़ गया, इसका कॉल आपका बढ़ गया, तो दैट एक्सटेंड विल कम बजट उसका एक फॉर प्लान। अच्छा, हम उसको एक्स्ट्रा पेमेंट देंगे, दैट इज कॉल्ड प्राइस वेरिएशन। ठीक है, ठीक सर, ओके, थैंक यू। मनीष अली, any more questions participants? सर सर केस में देखते हैं कि सर हेडक्वार्टर से जो है एस्टिमेट सेंक्शन होता है और उसको डिवीजन में एग्रीमेंट होता है कार्य करने के लिए दे दिया जाता है, उस स्थिति में उसका पेमेंट सर डिवीजन करते हैं, तो क्या डेबिट रेस करना चाहिए सर हेडक्वार्टर में? अभी आज के दिन एस्टिमेट हेडक्वार्टर्स में वेटिंग नहीं होता है क्योंकि बहुत सारे पावर्स डिवीजन को दिए गए हैं, अप टू 75 क्रोस पावर्स हैव बीन गिवन टू द डिवीजंस। वहां पर ही आइटम वाइज वर्क्स होते हैं, 75 क्रोस तक का पावर्स है इसको इनको सैंक्शन करने के लिए, इनको आपके डीआर, तो पूरे पूरे जो भी वर्क्स हैं अभी हेडक्वार्टर्स में सैंक्शन नहीं होते,
इंक्लूडिंग योर फ्लैग एंड नेटवर्क्स. फ्लैग एंड नेटवर्क्स भी अभी पहले ऐसा होता था कि कम से कम 25% वर्क एस्टिमेट्स हेडक्वार्टर्स प्रिपेयर होते थे, हेडक्वार्टर्स मीटिंग होता था. लेकिन आज के दिन मेरे ख्याल से 95% से ज़्यादा ही परसेंट एस्टिमेट्स आर प्रिपेयर्ड इन द डिवीजन एंड वेटेड बाय द सीनियर डिवीजन एंड एग्जीक्यूटेड इन द डिवीजन. पहले का एक दो केस है सर. पहले होता था उसमें दिक्कत थी. डॉक्टर साहब कह रहे हैं स्पेशली जो ट्रैक करने वाले एस्टिमेट थे बहुत सारा दिक्कत थी. ट्रैक करने वाले एस्टिमेट में जो यूनिट वाइज रेट्स लेते थे, लेकिन जब एग्जीक्यूशन होता था उसमें जो इसका जो मैंने मेल नहीं होता था उसमें. हालांकि कम्प्लीटली शेड्यूल्स आर डिफरेंट वाइल कॉलिंग दी ट्रैक वर्क्स, द शेड्यूल्स आर डिफरेंट वाइल प्रिपेयरिंग दी एस्टिमेट. उसमें मैच होने की बहुत सारी दिक्कतें थी. अभी तो मेरे ख्याल से पूरे डिवीजन वाले कर रहे हैं. तो आई होप डिवीजन इज टेकिंग केयर ऑफ. एक क्वेश्चन और है सर, गैस इंटरेस्ट में क्या क्या आइटम सर वो होना चाहिए? गैस इंटरेस्ट से जो पेमेंट होता है सर, कौन कौन सा आइटम होना चाहिए सर, क्योंकि ये एसओपी का आइटम भी हो. रेलवे बोर्ड ने एक ऑर्डर दिया है कि आपका जो एक आइटम जो है जो इंटरेस्ट आइटम है आप 2000 तक जो मार्केट में जो अवेलेबल है जो चीजों से हम नहीं खरीद सकते हैं 2000 तक का आप स्पेंड कर सकते हैं इंप्रेस्ट कैश. लेकिन सर इंप्रेस्ट का एज पर टोटल प्रोविजन सर कितना दफा इंप्रेस्ट रिकूप हो सकता है, ऐसा कोई प्रोविजन सर है? आपका आपके पास एक इंप्रेस्ट सैंक्शन हो जाता है, मान लो 1 लाख रुपए का इंप्रेस्ट सैंक्शन हो गया. आपने बताया होगा सर मुझे ये एक्सपेंडिचर करना पड़ता है इसके लिए 1 लाख चाहिए. लेकिन आपको 1 लाख रुपए ड्रॉ के लिए 5 दिन का खत्म होता है, 6 दिन की प्रोसेस है, 5 दिन का खत्म, फिर से 11 दिन की प्रोसेस. देयर इज नो डिस्टिंक्ट सर, अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो आप सेक्शन क्या करिए उसको एनहांस कर लीजिए बाय अमाउंट इंप्रेस अमाउंट सैंक्शन अमाउंट. हां अब आपका 1 लाख का सर और वर्क चार्ज पोस्ट के बारे में ये बता दीजिए सर. ये क्रिएट कौन किस ग्रेड के अफसर कर सकते हैं, जेजी ग्रेड या एसजी ग्रेड? एसजी तो एक्चुअली जो सिलेक्शन के ऑफिसर्स होते हैं सर, आपके जो एसजी ऑफिसर्स होते हैं एसजी एंड अबव ये बोर्ड ने सैंक्शन करता है इनको पोस्ट को, उनके लिए स्पेशल कोड होता है. कभी कभी वर्क चार्ज भी होता है, कभी ग्रेड भी. बाकी आपके जे ग्रेड सिलेक्शन ग्रेड पूरे वर्क चार्ज होते हैं. थैंक यू सर. Thank you, sir. Thank you. All.
my tomorrow's topic will be on internal check of returns, establishment and expenditure claims. The speaker will be C.K. Damodar Prasad. The login timings will be at 7 o'clock. The session will start from 11:30 hours. Thank you. Okay, sir. Right? Thank you. Record.